बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से बारिशें, आंधी या भारी बर्फ़बारी का इम्कान कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का एक मगरबी सिलसिला इस वक्त मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त मकीन, मीरानी शाह, पारा चिनार, योब, रुकनी, बारखान, चोलिस्तान, कश्मीर और गिलगित बिल्तिस्तान के चंद वादियों में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश या भारी और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान मई के पहले हफ्ते से ताकतवर मगरबी हवाएं और प्री मानसून हवाएं मुल्क भर में दाखिल होंगे और मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ तूफ़ानी हवाएं, आंधी, शदीद गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों या भारी और पहाड़ों पर बर्फबारी के इम्कानात मौजूद हैं। नोट फरमा लें, मई के महीने में उम्मीद है कि मुल्क गिर ज़बरदस्त बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।